अच्छा जी, ये हमारा जो आपका लेफ़्ट शोल्डर है वो अप है, राइट शोल्डर ऊपर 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 स्ट्रेट। अच्छा, अब इसमें भी हम देखते हैं ना, आपका लेफ़्ट वाला ऊंचा है एज़ कम्पेयर टू राइट। तो ठीक है। अच्छा, बाजू को ज़रा ऊपर लेकर जाएं, दोनों दोनों ऊपर। अच्छा, नीचे बाजू में दर्द तो नहीं आ रही है, कंधे में, शोल्डर में? फिर से ज़रा ढीले छोड़ें बाजू दोनों। अब ऊपर को लेके जाएंगे दोनों हाथ। हाँ, हाथ हाथ हाँ, फासला रखेंगे दोनों हाथों में। ठीक है।